हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं जानवर और पक्षियों की आवाज़। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ये है बच्चों डक। डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। बत्तख की आवाज़ को टर्राना कहते हैं। टर्राना, बत्तख टर्राती है। नेक्स्ट है बच्चों स्नेक। स्नेक को हिंदी में सांप कहते हैं। सांप, सांप की आवाज़ को फुसकारना कहते हैं। सांप फुसकारता है। नेक्स्ट है बच्चों काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। गाय, गाय की आवाज़ को रंभाना कहते हैं। रंभाना, गाय रंभाती है। नेक्स्ट है बच्चों डॉग। डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं। कुत्ता, कुत्ते की आवाज़ को भौंकना कहते हैं। भौंकना, कुत्ता भौंकता है। स्टेला। नेक्स्ट है बच्चों हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। घोड़ा, घोड़ी की आवाज़ को हिनहिनाना कहते हैं। हिनहिनाना, घोड़ा हिनहिनाता है। नेक्स्ट है बच्चों डंकी। डंकी को हिंदी में गधा कहते हैं। डंकी यानी गधा। गधे की आवाज़ को रैंकना कहते हैं। रैंकना, गधा रेंकता है। नेक्स्ट है लायन। लायन को हिंदी में शेर कहते हैं। लायन यानी शेर। शेर की आवाज़ को दहाड़ना कहते हैं। दहाड़ना, शेर दहाड़ता है। नेक्स्ट है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। हाथी, हाथी की आवाज़ को चिंघाड़ना कहते हैं। चिंघाड़ना, हाथी चिंघाड़ता है। नेक्स्ट है हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी, मुर्गी की आवाज़ को कुड़कुड़ाना कहते हैं। कुड़कुड़ाना, मुर्गी कुड़कुड़ाती है। नेक्स्ट है मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। मंकी यानी बंदर।
बंदर की आवाज़ को किटकिटाना कहते हैं। किटकिटाना, बंदर किटकिटाते हैं। नेक्स्ट है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में चिड़िया कहते हैं। चिड़िया, चिड़िया की आवाज़ को चहचहाना कहते हैं। चहचहाना, चिड़िया चहचहाती है। नेक्स्ट है कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। बिल्ली, बिल्ली की आवाज़ को म्याऊं कहते हैं। बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है। नेक्स्ट है रैट। रैट को हिंदी में चूहा कहते हैं। रैट यानी चूहा। चूहे की आवाज़ को चू चू करना कहते हैं। चूहा चू चू करता है। नेक्स्ट है शीप। शीप को हिंदी में भेड़ कहते हैं। भेड़, भेड़ की आवाज़ को मिमियाना कहते हैं। भेड़ मिमियाती है। नेक्स्ट है फ्रॉग। फ्रॉग को हिंदी में मेंढक कहते हैं। मेंढक, मेंढक की आवाज़ को टर्राना कहते हैं। टर्राना, मेंढक टर्राता है। नेक्स्ट है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता, तोते की आवाज़ को टें टें करना कहते हैं। टें टें करना, तोता टें टें करता है। नेक्स्ट है बी। बी को हिंदी में मधुमक्खी कहते हैं। मधुमक्खी, मधुमक्खी की आवाज़ को भिनभिनाना कहते हैं। भिनभिनाना, मधुमक्खी भिनभिनाती है। नेक्स्ट है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा, कौवे की आवाज़ को काऊ काऊ कहते हैं। कौवा काऊ काऊ करता है। तो बच्चों, आज हमने इस वीडियो में जानवरों की और पक्षियों की आवाज़ कैसी होती है ये जाना। तो बच्चों, आप इसमें एक टेस्ट देंगे और देखेंगे कि आपने किस किस जानवर और पक्षी की आवाज़ को जाना है, ठीक है, और याद हुआ है। तो मैं आपसे प्रश्न उत्तर करती हूँ, ठीक है। आप अपने आप को देखें कि कौन सा आपने ठीक किया है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, कुत्ते की आवाज़ को क्या कहते हैं? दूसरा क्वेश्चन है,
हिनहिनाना किस जानवर की आवाज़ को कहते हैं? तीसरा क्वेश्चन है, रेंकना किस जानवर की आवाज़ को कहते हैं? उम्मीद करती हूँ आपने सभी क्वेश्चन के आंसर ठीक दिए होंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।